नमस्ते दोस्तों, आप सब कैसे हैं। आज मैं बनाने जा रही थी कचौड़ी। तो ये कचौड़ी का मसाला है, तो ये हरी सब्ज़ का है कचौड़ी मसाला, जो मैंने इलाहाबाद से लिया था। ये वहीं पे मिलता है। तो इस मसाले की कचौड़ी कैसे बनाती है मैं आज आपको बताती हूँ। कचौड़ी मसाला है, अब इसको आधे घंटे के लिए पानी में भिगो के रख देते हैं। इसमें सब मसाले मिले हुए हैं। तो ये उड़द की दाल रहती है जो फूल जाती है। थोड़ा सा और पानी ले लेते हैं। जैसे आटा गूंथते हैं ना, वैसे इसका मिश्रण है। आटा जैसे गूंथ के आधे घंटे के लिए 40 मिनट के लिए इसको रख देंगे। फिर कचौड़ी का आटा तैयार करते हैं। अब कचौड़ी का आटा तैयार करते हैं। तो ये मैंने आटा लिया है। आटा में नमक डाल देंगे और 1 चम्मच तेल, आटा में नमक। और कचौड़ी के आटा को 1 घंटा पहले सान के रख देंगे, तो हमारी कचौड़ी अच्छी फूली फूली बनेगी। इतना छोटी चम्मच मोमन डाल देते हैं। फिर इसको अच्छे से मिक्स करके आटा जैसे रोटी का गूंथते हैं वैसे आटा को सान लेंगे। और ये आटा थोड़ा कड़ा रहेगा और इसको 1 घंटा आधा घंटे के लिए रख देंगे ढक के, आटे को सान के। ये आटा सानने जा रहा है। आटे को अच्छे से मिला लेंगे और चाहे तो इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं। अभी आटे को थोड़ा और अच्छे से सान लेते हैं और फिर इसको ढक के रख देते हैं। अभी हमारा आटा एकदम तैयार है, तो इसको ढक के 1 घंटे के लिए रख देते हैं। आधा घंटा हो चुका है। तो अब मैं ये कचौड़ी का मसाला मैंने सान के रखा था पानी से, अब मैं इसको कढ़ाई में फ्राई करूँगी। तो चलिए गैस को ऑन करते हैं। अब गैस को ऑन कर लिया है और कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल देते हैं और थोड़ी हींग और थोड़ी सी सौंफ। थोड़ा तेल लिया है, छोटी चम्मच से 1 चम्मच। अब इसमें थोड़ी सी हींग डाल देती हूँ और सौंफ, और इस मसाले को अच्छी तरह भून लेते हैं। फिर इसको कचौड़ी में भर के कचौड़ी को फ्राई करेंगे। अब मैंने सौंफ और हींग को डाल दिया है, तो अब इसके बाद मैं मसाले को फ्राई करती हूँ। अच्छे से भून ले तो हमारी कचौड़ी एकदम खस्ता कचौड़ी बनेगी। ये 5 मिनट तक इसको अच्छे से भून लेते हैं। अभी हमारा मसाला भून चुका है, तो अब हम इसको कचौड़ी में भरेंगे। कचौड़ी को भर रही हूँ और अब इसको तलूंगी।